से दिन सका उठू उठू कहाँ मुह चाहिए के जानी बाहर को गला बेलू गोटे खराब यूएसबी केबल पाइली। जो लोक मैंने मत सका उठिले गुड मॉर्निंग कहते से ही लोक मैंने मत कहले बैड मॉर्निंग किंतु मु से मानू कहले कि देयर आर नो बैड मॉर्निंग्स आउ से खराब यूएसबी केबल नहीं घर को आसिली। घर को आनिक काटिली दुर्भाग्यवशत से यूएसबी केबल भितर थिबा तार भितर गोटे तार छिड़ी तापर मु किछि समय पई हताश हे गली। मते आउ किछि बुद्धि बाट न दिसिबारु मु तार आउटर इन्सुलेटर को मूल काटि देली। तापर मु चारिटा वायर देखबा को पाइली व्हाइट ग्रीन रेड ब्लैक। तापर मु रेड आउ ब्लैक वायर रो इन्सुलेशन छड़े दे चार्जर रे मल्टीमीटर रे चेक कला बेल को ब्लैक आउ रेड भीतर मु 5 वोल्ट पाइली। तापर मोर खुशी रो सीमा रहिला नाही काहे कि ना आगु को देखो जानिबो गोटे ग्लू स्टिक आनिली जहार बजार मूल्य मात्र 10 टंका। तापर मु गोटे सोल्डरिंग आयरन आनिली ताकू नै कि ग्लू स्टिक मझिरे कणा कर दिले संगे संगे गोटा एलईडी पुरै दे। तापर यूएसबी केबल रो रेड वायर एलईडी रो बड़ संगे कनेक्ट कर आउ तार ब्लैक वायर एलईडी रो छोट बड़ संगे कनेक्ट कर तापर ताकू प्लग रे पुरै देली। आउ सेई खराब यूएसबी राति रे मो घर शोभा बढ़ाऊची। जो लोक माने से दिन सकाळे मते बैड मॉर्निंग कहउथिले से माने आज कहिबाकू लागिछंती कि देयर आर नो बैड मॉर्निंग्स नोट जदि ए कनेक्शन पर तुम एलईडी पोई जाउची ताहाले गोटे 1 किलो ओम रो रेजिस्टर आनी ता संगे सीरीज रो लगै दो तापर तुम एलईडी भल से जळिबो आउ फ्यूज भी हबो। सब्सक्राइब कर तू क्लिक कर वेले आइकन को सब्सक्राइब कर तू क्लिक कर वेले आइकन को।